नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका MG अग्रवाल एंड कंपनी आगरा में। आज हम आपको दिखा रहे हैं आयशर 22 हॉर्स पावर एक सिलेंडर इंजन। जो आयशर का सबसे कामयाब मॉडल है 22 हॉर्स पावर एक सिलेंडर इंजन। एकमात्र यही एक ऐसा इंजन है जो 22 हॉर्स पावर की ताकत एक सिलेंडर में देता है। ये हमारे YouTube पे वीडियो देखने के बाद झालावाड़ के कस्टमर ने मंगवाया है। झालावाड़ के बड़बत जगह पे ये जा रहा है चक्की और एक्सपेलर चलाने के लिए। ये देखिए इसकी गाड़ी भी आ चुकी है। ये पीछे गाड़ी खड़ी हुई है, इस गाड़ी में ये लोड होके ये इंजन जाएगा। अगर आपको भी अपने किसी भी काम के लिए इंजन की जरूरत हो तो हमारे यहाँ से हर जगह डिलीवरी किया जाता है। धन्यवाद।